राधे राधे, नमस्ते। आज मैं आपको लेके आई हूँ एक रिक्वेस्टेड वीडियो, जो कि बहुत फ्रेंड्स ने मेरी रिक्वेस्ट की है। वैसे तो मैं भजन गाती हूँ, लेकिन मेरे बहुत सारे फ्रेंड ने रिक्वेस्ट की है कि आप ये छींक वाला चैलेंज एक्सेप्ट करें, तो मैंने आज वो छींक वाला चैलेंज एक्सेप्ट किया है। तो देखती हूँ मैं इस छींक वाले चैलेंज में कामयाब हो पाती हूँ या नहीं हो पाती हूँ। तो आप लोग बने रहिए मेरी वीडियो को। ज़्यादा लंबी वीडियो नहीं करूँगी, मैं छोटी वीडियो लेके आई हूँ। तो अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। तो फिर चलती हूँ मैं अपने चैलेंज की ओर। तो मैंने अभी ये छोटी सी एक कॉटन की ली है, तो मैं इससे देखती हूँ अगर होता है या नहीं होता है, फिर देखती हूँ आगे को क्या करना है मुझे। दो चीख आ गई मुझे। मैं इसमें देखती हूँ कि आती है या नहीं आती है। तो एक इसमें आ गई, दो इसमें आ गई, तो तीन चीख आ चुकी है मुझे। और आगे को और देखती हूँ, अगर आप और चाहती हैं तो बड़ी वीडियो बनाना चाहती हूँ तो फिर एक बार और ट्राई करती हूँ मैं। अभी के लिए बस इतना ही। तो टेक केयर, बाय बाय, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। बाय बाय।